बायोलॉजी के एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आप सबको हेलो। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पल्प एंड पल्प कैविटी। तो क्या है ये पल्प? एक्चुअली जो ये पल्प टर्म है वो आपके दांत से जुड़ा हुआ है। बिल्कुल। तो आपका जो ये दांत है जो आपको बाहर से दिख रहा है, ये इस पे डेंटाइन है और डेंटाइन के ऊपर इनेमल है। दांत के बीचों बीच में जो आपको नहीं दिख रहा है वहाँ पर सेंट्रली प्रेजेंट होता है एक जेली लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम पल्प कहते हैं। समझाने के लिए मैंने एक रफ डायग्राम लिया है। जैसे कि एक टूथ आप देख रहे हैं ना, तो टूथ के जो बाहर की तरफ हल्का शेडेड पोर्शन मैंने बनाया है ये इनेमल है और उसके नीचे डेंटाइन है। लेकिन जो दांत के बीच में बिल्कुल सेंट्रली प्रेजेंट एक कैविटी होती है जो मैंने बनाया है यहाँ पे, इस कैविटी को बोलते हैं पल्प कैविटी। और इस पल्प कैविटी में भरा होता है पल्प। पल्प क्या है एक्चुअली? पल्प में होता है आपकी ब्लड वेसल्स, नर्व्स, स्पेशलाइज्ड सेल्स और कनेक्टिव टिश्यू। फंक्शन क्या है इस पल्प का? तो एक्चुअली इस पल्प का मेन जो फंक्शन है वो ये है कि आपके दांतों को अलाइव रखने का काम, यानी दांतों को जिंदा रखने का काम इस पल्प का ही होता है। नॉर्मली जो ये आपका पल्प है ना, ये पल्प ये बाहर से डेंटाइन और इनेमल के थ्रू प्रोटेक्टेड रहता है। लेकिन बाय चांस जब आपके दांत में कैविटीज़ हो जाती है या फिर कोई इंजरी हो जाती है, तब ये जो प्रोटेक्टेड लेयर हैं डेंटाइन और इनेमल ये डिग्रेड हो जाती हैं और पल्प जो है वो एक्सपोज हो जाता है। इसकी वजह से उस पल्प में बैक्टीरिया वगैरह इन्फेक्शन कर देते हैं, तब दांतों में इन्फेक्शन क्रिएट हो जाता है। ठीक है, और दांत कमज़ोर हो जाते हैं और ओरल डिजीज़ेस क्रिएट हो जाती हैं। ठीक है, तो अच्छा, कभी कभी कैविटीज़ के अलावा कभी कभी एक डिज़ीज़ होती है लोगों में जो दांत किटकिटाते रहते हैं। ऐसे किट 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 है ना, दांत किटकिटाना बहुत लोगों में सोते समय हो जाता है, उसको बोलते हैं ब्रुक्सिज्म। ठीक है, तो ब्रुक्सिज्म की वजह से भी दांतों की जो ये ऊपर की लेयर है इनेमल और डेंटाइन डिग्रेड हो जाती है और पल्प एक्सपोज हो जाता है और बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो सकता है। तो इसके लिए चाहिए कि हमें अपने ओरल हाइजीन का बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, तो कैसी लगी इन्फॉर्मेशन आपको?